ये हमारी वॉल हैंग सीट है, इसमें पानी कम भर रहा है। तो इसका जो ये फ्लश है, फ्लश टैंक, इसमें पानी जो है स्लो जा रहा है, बिल्कुल बहुत धीरे धीरे। और इसका ये ऑन ऑफ हो गया हमारा, कंसीड लगा रखी है हमने, इससे पानी बंद कर देते हैं और खोल लेते हैं अगर कोई दिक्कत होती है तो अभी जो है हम इसको खोल के देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। तो ये पेरीवेयर कंपनी का है, ये लिखा पेरीवेयर। ये बंद कर दूं पहले बाल, अब खोलो इसको। अच्छा, ये खसक जाता है ना इसमें, इसकी कांच है। ना नहीं, बस चल ठीक है। ये देखो कचरा कचरा, कितना कचरा है। ये तो आते रहेंगे यहाँ तो, अब नहीं आएगा ना, वो नहीं आएगा। और पानी खोलता हूँ इसको। पानी खोलने से इसमें जो कचरा होगा वो सारा निकल जाएगा, वो फ्लश हो जाएगा। नीचे का टोपा कहाँ है? ये इधर, हाँ इधर है, इधर दिखाओ, इधर। ठीक ठाक हो। ये पत्ती भी फंस गई। हाँ पत्ती, यही तो है, पत्ती ये फंसेगी ना, पत्ती बाद में फंसेगी। नहीं अभी फंसेगी।
ठीक ठाक हो, ये ना फंसे। फंस गई? फंस गई है, लेकिन ये नीचे निकल जाती है। नीचे तो नहीं निकलना चाहिए। हाँ हाँ, नीचे निकल जाती है। चलाते ही कोई नहीं, ये रोक लेगा ना। इधर दिखाओ। ये छोड़ दो नीचे। ये पत्ती लगेगी। फंसाएंगे। ठीक ठाक फंसाइयो। चलिए फंस गए। अब ये कर देते हैं इसकी नीचे रखा। इधर दिखाओ अंदर। पानी नहीं देखा कितना बड़ा। पानी से कर रहा है। इसका ये काम में हम लोग चलिए कसी जाएंगे।